नमस्कार, हलचल में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर। जालंधर अमृतसर राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित विधिपुर के नजदीक तेज रफ्तार ओडी कार ने ई रिक्शा को मारी टक्कर, 3 की मौत, 2 गंभीर घायल। जंडियारा गुरु पुलिस ने ट्रैक्टर चोरी करने वाले गिरोह के 2 सदस्यों को किया काबू, 2 ट्रैक्टर किए बरामद। जालंधर की थाना बस्ती बाबा खेल पुलिस ने 2 लुटेरों को किया काबू, 7 मोबाइल फोन और 1 एक्टिवा की बरामद। और अब हलचल विस्तार से। जालंधर अमृतसर राष्ट्रीय राज्य मार्ग पर स्थित विधिपुर के नजदीक एक तेज रफ्तार ओडी कार ने ई रिक्शा को टक्कर मार दी। ये टक्कर इतनी भीषण थी कि ई रिक्शा चालक सहित 3 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि 2 लोग गंभीर घायल हो गए। वहीं घटना की सूचना मिलते ही संबंधित थाना की पुलिस मौके पर पहुंच गई, जिसके बाद पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम हेतु शवगृह में रखवा दिया और घायलों को उपचार हेतु अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। तो वहीं घटना के बाद पीड़ित परिवार पुलिस की कार्रवाई से संतुष्ट नहीं है। उनका कहना है कि जब तक आरोपी कार चालक को गिरफ्तार नहीं किया जाता, तब तक वे मृतक देहों का अंतिम संस्कार नहीं करेंगे और उनके शवों को हाईवे पर रखकर रोष प्रदर्शन किया जाएगा। जालंधर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट। ये रात को तकरीबन 8:30 बजे की गल है, सानू इन्फॉर्मेशन आई कि उत्थे एक विधिपुर लागे हाईवे के नज़दीक जी सर्वर लाइन है उत्ते एक्सीडेंट हो गया, जिते साड़ी तुरंत पुलिस पार्टी जी 2 टीम जड़िया मौके पर पहुँच गई। वो जाके असी जिन्हें भी है सके बंदे उन्होंने होस्पिटल दाखिल कराया, जिन्हों में 2 की राती मौके पर मौत हो गई सी, तो एक जरा सिविल होस्पिटल जाके मौत हो गई सी, तो 2 जड़े से इंजर्ड सके। वो राती असी उन्हों का बयान लैके तो धारा 304 के FIR लॉज करती सी, जी सब तो वड्डी धारा होंगी एक्सीडेंट की 304 ए लगती है, लेकिन यदि गलती दे नाल इन्हें जानबूझ के जिहड़ा ये एक्सीडेंट किया बंदे ने, इस करके 304 धारा ते परचा दर्ज कर दिता गया। सर, ये पता लगा कि जी कार है किधरों आ रही थी, तो ऑटो किधर जा रहा है? ये जी ऑटो आ लिधरा साइड वालों इन्हें दस्या कि ऑटो उधरों आ रहा है, तो जी कार इन्हें सामने तो आके टक्कर मारी आ, सामने टक्कर मारी। ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰ ਚਾਲਕ ਸੀ ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਕਾਰ ਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਗੱਡੀ 'ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਾਂ, ਇਹ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਡਰਾਈਵਰ ਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਹੋਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹ ਫਰਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀਗਾ ਮੌਕੇ ਤੋਂ, ਉਹਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਵੀ ਵਿੱਚ ਗੱਡੀ ਦੇ ਖਿਲਰੇ ਪਏ ਸੀਗੇ, ਗਬਾਰੇ ਉਹਦੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਖੁੱਲੇ ਹੋਏ ਪਏ ਸੀਗੇ, ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਟੁੱਟੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਜੀ। ਦੇਖੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ FIR ਦੀ ਕਾਪੀ ਵੀ ਦੇਤੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਪੜ੍ਹ ਵੀ ਲਈ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਧਾਰਾ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਲਾਈ ਆ। ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਆ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਦੋਸ਼ੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗਾ, ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਜਦ ਤੱਕ ਕੋਈ ਢਿੱਲ ਮੱਠ ਬਿਲਕੁਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਊਗੀ, ਹਰ ਹਾਲ 'ਚ ਬੰਦਾ ਪਕੜਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਗੱਡੀ ਅਸੀਂ ਫੜ ਲਈ ਆ, ਬੰਦਾ ਇਹ ਟਰੇਸ ਕਰਕੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੋਈ ਇਹ ਢਿੱਲ ਨਹੀਂ ਵਰਤੀ ਜਾਊਗੀ। ਮਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਰੋਪ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੀ ਵੀ ਗੱਡੀ ਕਿਸਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਫਸਟ ਆਉਣ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕਿੰਡ ਆਉਨਰ ਆ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਗੱਡੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਐਡਰੈਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਟਰੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਗੱਡੀ ਅੱਗੇ ਦੀ ਅੱਗੇ ਵੇਚੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਆਪਾਂ ਗਲਤ ਬੰਦਾ ਵਿੱਚ FIR 'ਚ ਲੌਜ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਪਾ ਦਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਕੋਰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਹੀ ਬੰਦਾ ਫੜ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਅਰੈਸਟ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਸਵੇਰ ਦਾ ਇਸੇ ਕੰਮ ਲਈ ਭੱਜਿਆ ਫਿਰਨ ਡਿਆ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਥਾਣੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਇਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਸੇ ਕੰਮ ਲਈ ਹੀ ਸੁਬਾਹ ਦੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ, ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਦੁੱਖ ਆ ਕਿ ਇੰਨੀਆਂ 3 ਜਾਨਾਂ ਚਲੇ ਗਈਆਂ, 2 ਇੰਜਰ ਨੇ ਬੰਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦਿਲੋਂ ਹਮਦਰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਢਿੱਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਦੇਖੋ ਸਰ, ਇੱਦਾਂ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੀ ਹੈਗਾ ਆ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਘਟਨਾ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਠੰਡੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ, ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਕੰਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਘਟਨਾ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨੂੰ ਠੰਡੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ। ਔਰ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ, SHO ਸਿਕੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣ ਆਏ ਸੀਗੇ ਸਾਨੂੰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦੇਣ ਕਿ ਅਸੀਂ 304 ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ FIR ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, 304 IPC ਲਾਤੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਲਾਈ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, 4 ਡੈਥ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, 4 ਡੈਥ ਹੋ ਗਈਆਂ ਆ, ਔਰ ਹਜੇ ਤੱਕ SHO ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਹੋਸਪਿਟਲ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹੋਣਾ ਸੀ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨੀ ਪਹੁੰਚੇ। ਔਰ ਮੇਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ,
कि जिहड़ा ऑडी सवार सी जिहदे गलत जिहड़ी जिन्ने गड्डी चलाई जिहदे कारण इन्ने परिवार जिहड़े आ उह जिहड़े आ रोटी तों वांझे जिन्ने कीते आ और वह ऑडी जिहड़ा मतलब ऑडी वाला मतलब अमीर ज्यादा कोई होगा जिहदे कारण पुलिस से कोई किसी तरह का प्रैशर आ जे इस कारण इस बंदियां नूं फड़न दे विच नाकाम आ हजे तक मगर थाना मकसूदा जिहड़े प्रभारी हैगे आ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਸਰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਇਹੀ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸ ਕੇ ਹਟਿਆ ਕਿ 304 ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਜੋਰਟੀ ਕੇਸਾਂ 304 ਹੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਕਿਨ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਅਸ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਅਸ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਦਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਵੀ ਟਰਨ ਅਰਾਊਂਡ ਇੱਕ ਟੈਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਫੜ ਕੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਾਜ਼ਰ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਟੀਮਾਂ ਲਾਈਆਂ ਅਸੀਂ ਫੜ ਲਾਂਗੇ ਔਰ ਮੇਨ ਦਿੱਕਤ ਦੇਖੋ ਮੈਂ SHO ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਗਿਆ ਬੜੇ ਕਾਬਲ ਅਫਸਰ ਆ ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਇਨਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਉਹ ਧਮਕੀ ਦਿੰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਵੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਧਰਨਾ ਲਾਇਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਹਾਈਵੇ ਐਕਟ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਬਣਦੀ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਲੇਕਿਨ ਦੇਖੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਚਾਰ ਚਾਰ ਜੀ ਚਲ ਗਏ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਚਾਰ ਚਾਰ ਜੀ ਚਲ ਗਏ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੋਰ ਚਾਰਾ ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਗਤ ਦਿਨੋਂ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਔਰ ਕੱਥੂ ਨੰਗਲ ਭੱਟੇ ਕੇ ਕਾਰਿੰਦੋ ਕੋ ਬੰਦੂਕ ਕੀ ਨੋਕ ਔਰ ਰਾਹਗੀਰੋ ਸੇ ਹਥਿਆਰੋ ਕੇ ਬਲ ਪਰ ਲੂਟਪਾਟ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਜੰਡਿਆਲਾ ਗੁਰੂ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕਾਬੂ ਕਰਨੇ ਮੇਂ ਸਫਲਤਾ ਹਾਸਿਲ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਮੇਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਏ SHO ਜੰਡਿਆਲਾ ਗੁਰੂ ਮੁਖਤਿਆਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਦੁਆਰਾ ਦੋ ਲੁਟੇਰੋ ਕੋ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜਬਕਿ ਉਨਕੇ 6 ਸਾਥੀ ਫਿਲਹਾਲ ਫਰਾਰ ਹੈ उन्होंने बताया कि पकड़े गए आरोपी कई ट्रैक्टरों सहित अन्य वाहनों के अलावा लूट की अन्य वारदातों को अंजाम दे चुके हैं आरोपियों के पास से 2 ट्रैक्टर भी बरामद किए गए हैं फिलहाल पुलिस ने पकड़े गए आरोपियों पर मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है जिससे और भी खुलासे होने की संभावना है जंडियाला गुरु से हलचल के लिए अश्विनी शर्मा की रिपोर्ट वक्त वक्त जिले वक्त थाने जिम्मे कथू नंगल ब्यास ਅਤੇ ਬਟਾਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਖਵਾਨ ਘਣੀਏ ਕੇ ਬਾਂਗਰ ਅਤੇ ਸ਼ੇਖਵਾਨ ਭੱਠਿਆਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਗੈਂਗ ਵਾਏ ਭੱਠਿਆਂ ਤੋਂ ਲੇਬਰ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਬਣਾ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਟਰੈਕਟਰ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੀ ਨੋਕ 'ਤੇ ਟਰੈਕਟਰ ਅਤੇ ਵਹੀਕਲ ਅਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵਗੈਰਾ ਖੋਹ ਕਰਦੇ ਸੀ ਰਾਹਗੀਰਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਖੋਹਦੇ ਸੀ ਉਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲਣ 'ਤੇ ਅੱਜ ਇਹ ਗਰੋਹ ਦੇ 8 ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਕੁੱਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੇਨ ਸਰਗਣਾ ਜੁਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਜੱਗਾ ਵਾ ਪਿੰਡ ਧੀਰੇਕੋਟ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 2 ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪੀਪਾ ਅਤੇ ਪਾਰਸਦੀਪ ਗਹਿਰੀ ਮੰਡੀ ਇਹ 2 ਫੜੇ ਗਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ 2 ਟਰੈਕਟਰ ਇੱਕ ਸੋਨਾਲੀਕਾ ਜਿਹੜਾ ਘਣੀਏ ਕੇ ਬਾਂਗਰ ਥਾਣੇ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਭੱਠੇ ਤੋਂ ਖੋਹ ਕੀਤਾ ਸੀ ਗਨ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਤੇ ਇੱਕ ਟਰੈਕਟਰ ਹੋਰ ਸਵਰਾਜ 2 ਟਰੈਕਟਰ ਬਰਾਮਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤੇ 2 ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਮੁਲਜ਼ਮ ਜਿਹੜੇ ਫੜੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਆ ਬਾਕੀ 6 ਬਾਕੀ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਪੁਲਿਸ ਟੀਮਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਾਹਗੀਰਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਭੱਠੇ ਲੁੱਟਦੇ ਨੇ ਗਨ ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਤੇ ਦਹਿਸ਼ਤ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਲਦ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਇਹ ਉਹੀ ਗੈਂਗ ਆ ਜੀ ਇਹਨਾਂ 8 ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਘਣੀਏ ਕੇ ਬਾਂਗਰ ਪਿੰਡ ਸ਼ੇਖਵਾਂ ਤੋਂ ਟਰੈਕਟਰ ਸੋਨਾਲੀਕਾ ਲੁੱਟਿਆ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤਾ ਸਾਡੀ ਪੁਲਿਸ ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕੱਥੂ ਨੰਗਲ ਏਰੀਏ 'ਚੋਂ ਹਰੀਆ ਪਿੰਡ 'ਚੋਂ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦਿਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 45,000 ਦੀ ਖੋਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਅਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਰਾਹਗੀਰਾਂ ਕੋਲ ਲੁੱਟੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਿਆਸ ਸਠਿਆਲਾ ਅਤੇ ਬਾਲਸਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੱਠਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਲੇਬਰ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਵੀ 8-9 ਬੈਟਰੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਲੁੱਟ ਕੀਤੀ जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने लूटपाट करने वाले 2 आरोपियों को काबू करने में सफलता हासिल की है इस संबंध में जानकारी देते हुए थाना बस्ती बाबा खेल के इंस्पेक्टर राजेश ठाकुर ने बताया कि ASI नीला राम ने पुलिस पार्टी सहित इन दोनों आरोपियों को काबू किया है जिनकी पहचान संजय निवासी छोटा अली मोहल्ला जालंधर और अमनदीप निवासी बस्ती पीरदास जालंधर के तौर पर हुई है पुलिस ने आरोपियों के पास से अलग अलग कंपनियों के 7 मोबाइल फोन और 1 एक्टिवा भी बरामद की है फिलहाल पुलिस ने दोनों आरोपियों पर मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन जगमोहन की रिपोर्ट जल्दी नो एक लेडीज को मोबाइल स्नैच किया गया था बस्ती पीरदास जी उसके संबंध में जरा है नाकाबंदी करके तो 2 स्नैचर ने इन्हें फड़ा गया था सड़कों पर चाहे छोटे बच्चे हों या महिलाएं या फिर युवा उन्हें अक्सर भीख मांगते या गाड़ियों के शीशे साफ करते हुए देखा जाता है जिससे ट्रैफिक की समस्या का सामना करना पड़ता है इसी को लेकर अमृतसर के डिप्टी कमिश्नर और
पुलिस अधिकारियों ने इन लोगों को रैन बसेरा लाने के लिए विशेष प्रयास किया। जब डिप्टी कमिश्नर की टीम के साथ पुलिस अधिकारियों की टीम लॉरेंस रोड चौराहा पर पहुंची तो उन्होंने बूट पॉलिश कर रहे छोटे छोटे बच्चों को पकड़कर गाड़ी में बैठाने की कोशिश की, लेकिन बच्चों ने इसका विरोध किया और उनके साथ जाने से मना कर दिया। तो वहीं जब बूट पॉलिश करने वाले छोटे बच्चों से बात की गई तो उन्होंने कहा कि उनके परिवार में कोई कमाने वाला नहीं है, अगर वे काम नहीं करेंगे तो उनका घर कैसे चलेगा। उन्होंने कहा कि पहले उनके घर में 500 रुपये दिए जाएं ताकि उनका घर का राशन चल सके, तभी वे उनके साथ चलेंगे। उन्होंने कहा कि वे भी पढ़ना लिखना चाहते हैं लेकिन सबसे पहले अपने परिवार का पालन पोषण करना जरूरी समझते हैं। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट। क्या नाम है? अनुज। कहाँ रहते हो? माल मंडी। काम क्या करते हो? बूट पॉलिश। क्या हुआ अभी? वो कह रहे कि हम तुम्हें स्कूल डाले, हम बोल रहे हैं स्कूल नहीं, ये बोल रहे तू हमें कमा कर दोगे हम अपने आप स्कूल पढ़ेंगे, हमारे घर का खर्चा दे देंगे। कहाँ काट रहे थे आपको? कहाँ काट रहे थे? एक क्या तक खाने की है? कौन कौन था वो? वहाँ पुलिस वाले थे और मैडम थे। सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तालाब मंदिर के पावन दरबार में साप्ताहिक भजन संध्या का आयोजन किया गया, जिसमें बाल व युवा गायकों ने मां भगवती की महिमा का गुणगान कर उपस्थित भक्तों को झूमने पर विवश कर दिया। इस मौके पर गायक विजय कौड़ा ने गणेश वंदना को गाकर इस भजन संध्या की शुरुआत की, जिसके बाद वीनू सहगल, गोपाल पांडे, बिनी सावरिया, चंद्र कन्हैया, डोली, राजेश शर्मा और मीनाक्षी ने मां भगवती की महिमा का गुणगान कर उपस्थित भक्तों को मंत्रमुग्ध किया। इस दौरान कोषाध्यक्ष पविंदर बहल, मंच संचालक बलदेव आनंद और रमन शर्मा ने आई हुई भजन मंडलियों को मां की चुनरी देकर सम्मानित किया। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। सती रूप जगतारणी विशत पालन हा शिवा शिवानी मा तुम्हें तुम्हें हो गोड़ी रूप मा माया तेरी माया है जगत की छाया जग बंदित वंद की माता तुमको अरादे
हार मलिया कली जमाए तेरिया तेरे बिना सुनिया किसे बिना मेरिया तेरे बिना सुनिया किसे ने भी मेरिया तेरे बिना सुनिया ना किसे ने भी मेरिया मथक हार मलिया दली जमाए तेरिया तेरे बिना सुनिया ना किसे बिना मेरिया तेरे बिना सुनिया ना किसे ने भी मेरिया कर लेरा बैरा कमी ना किसे गल दिए एक ना दे लेखे भुखा लिखिया चुल्ले अगना बल दिए चुल्ले अगना बल दिए माँ चुल्ले अगना बल दिए माते कमाते रहन सदा तेरे बचड़े शेरा बालिए माते कमाते रहन सदा तेरे बचड़े शेरा बालिए बरकत पाई बरकत पाई बरकत पाई कोई सहाई मैया सबनी ताई सबनी ताई सबनी ताई कम काज दे बिच तू सब दे बरकत पाई बरकत पाई बरकत पाई कोई सहाई मैया सबनी ताई सबनी ताई। माइक्रो फाइनेंस कंपनी की ओर से लूट का शिकार हुए लोगों की ओर से अमृतसर के कचहरी चौक में रैली निकालकर रोष प्रदर्शन किया गया। इस संबंध में बातचीत करते हुए पीड़ित लोगों ने बताया कि उनके इलाके में लगभग 40% के करीब महिलाओं की ओर से लोन लिए गए हैं और 20% महिलाओं की ओर से लोन की किश्त ना देने के चलते कंपनी के कर्मचारियों द्वारा उनके घर का सामान उठा लिया जाता है, जिसके चलते इस धक्केशाही संबंधी जब वे इकट्ठा हुए तो एक राजनीतिक पार्टी के नेता द्वारा उनके फॉर्म भरवाकर उन्हें बेवकूफ बनाया गया, जिसके चलते वे प्रशासन के खिलाफ रोष प्रदर्शन करते हुए मुख्यमंत्री पंजाब से इन्हें कर्जों से छुटकारा देने की बात कह रहे हैं। इसी के तहत 25,000 के करीब पत्र लिखकर इंसाफ की मांग की जा रही है। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट। सर बिल्कुल सही किया है, क्योंकि जो माइक्रो फाइनेंस वाले लोन देते हैं ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਤਾਉਂਦੇ ਜਨਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸਤਾਉਂਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਫੋਨ ਕਰ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਅਸੀਂ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਚਾਰ ਚਾਰ ਜਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਲ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਤਾਉਂਦੇ ਵੀ ਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਮਾਨ ਵੀ ਲੈ ਜਾਣਾ ਚੁੱਕ ਕੇ, ਕੁਛ ਥਾਣਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਾ ਦਾਂਗੇ। ਸਰ ਅਸੀਂ ਚਲੋ ਜਾਂਦੇ ਆਪਣੀ ਮਜਬੂਰੀ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਗਿਆ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮਜਬੂਰੀ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਦੇ ਮਜਬੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਫਿਰ ਹੀ ਲੋਨ ਲੈਂਦਾ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਸਰ ਮਜਬੂਰੀ ਦਾ ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਉਠਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਲੋਨ ਲੈ ਲਓ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਰ ਜੀ ਹੈਗੀ ਆਪਣੀ ਮਜਬੂਰੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੈਂਦਾ ਸਰ ਇਤਰਾ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੈਂਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਲੋਨ ਮਾਫ਼ ਹੋਊਗਾ, ਜਿੱਦਣ ਸਾਡੀ ਪਰਚੀ ਕੱਟੀ ਸਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਸਟ ਤਰੀਕ ਦਿੱਤੀ ਸਾਨੂੰ 31 ਤਰੀਕ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਕਚਹਿਰੀ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਆਉਣੇ ਤੇ ਡੀਸੀ ਦਫ਼ਤਰ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਰਮ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋਣਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਹਰਾਂ ਲਗਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਕਿ ਲੋਨ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਤਾਰਦੇ। ਲਿਖਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕੁਛ ਪ੍ਰੂਫ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ਼ ਹੋਣ।
ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਚੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਉੱਤੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸਰ ਇਹੀ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਦਣ ਸਾਨੂੰ ਫਾਰਮ ਭਰਾਏ ਆ ਨਾ ਸਰ ਸਾਨੂੰ ਫਾਰਮ ਭਰਾਏ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ ਹੋਣਗੇ ਉੱਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ 50 ਰੁਪਏ ਸਰ ਆ ਵੀ ਆ ਫਾਰਮ ਚੋ ਮੈਂਬਰ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਜੀ ਪਰਚੀ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਹੋਰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਗਰੀਬ ਜਨਤਾ ਦਾ ਲੋਨ ਮਾਫ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਝਾਸੇ ਚ ਲੈ ਕੇ ਲੋਨ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਮੁੜ ਕੇ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਲੈਣ ਵੇਲੇ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਕੇ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਆ ਆਰਬੀਐਲ ਐਚਡੀਐਫਸੀ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਤੱਕ ਲੋਨ ਹੈ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ 60,000 ਦਾ 30,000 ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਲੋਨ ਜਿੰਨੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਲੋਨ ਮਾਫੀ ਵਾਸਤੇ ਭਾਜੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਿੰਨੀ ਗਰੀਬ ਜਨਤਾ ਆ ਇਹਦੇ ਪਰਚੀਆਂ ਕੱਟੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਕੱਟੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਲੋਨ ਮਾਫ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਰਹੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 100 ਰੁਪਿਆ ਲਿਆ ਆ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਲੋਨ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ 31 ਤਰੀਕ ਇੱਥੇ ਕਚਹਿਰੀ ਆਉਣਾ ਆ ਹਾਂਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆਵੇ ਲੋਨ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਕਿਸ਼ਤ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਸਾਰੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਭਜਾਓ ਕਿਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ प्रथम निर्वाण महोत्सव एवं मूर्ति प्रतिष्ठा के पावन उपलक्ष्य में श्रीमद् भागवत ज्ञान यज्ञ का आयोजन 27 जनवरी से 4 फरवरी तक श्री संन्यास आश्रम बस्ती 9 जालंधर में किया जा रहा है। यह आयोजन श्री 1008 महामंडलेश्वर स्वामी दिव्यानंद गिरी जी महाराज के अध्यक्षता में किया जा रहा है, जिसमें श्री 1008 महामंडलेश्वर स्वामी विवेकानंद गिरी जी महाराज के सानिध्य में भक्तों ने श्री राम अवतार एवं श्री कृष्ण जन्म से जुड़ी कथाओं का व्याख्यान किया, जिसका श्रवण कर भक्त भाव विभोर उठे। इस अवसर पर असंख्य भक्तजन भी मौजूद रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन नवीन की रिपोर्ट। लक्ष्मी जी ने मन में विचार किया कि दुर्वासा तपस्वी तो बहुत है परंतु क्रोधी बहुत है, छोटी छोटी बात का क्रोध कर लेते तो छोड़ दिया। आगे गई तो देखा बृहस्पति और शुक्राचार्य दोनों बैठे, तो मन में विचार किया है दोनों विद्वान है पर चेलों के लिए लड़ते रहते, चेलों की लड़ाई भी खत्म होती। वो कहते मेरे चेले जीत जाए, वो कहता मेरे चेले जीत जाए, दोनों विद्वान। आगे गए तो देखा ब्रह्मा और चंद्रमा दोनों में गुण तो है परंतु काम के वशीभूत। आगे देखा इंद्र को तो मन में विचार किया इसका क्या, वो थोड़ी सी आपत्ति आती है तो ये भाग जाते हैं भगवान की शरण में जाते हैं। आगे परशुराम और भगवान शिव सनकादि सब में गुण भी देखे और दोष भी देखे, सबका प्रत्यय करते हैं। आगे देखा तो वो कि परशुराम जी बैठे उनमें भी गुण देखे और गुण भी देखे। फिर देखा तो नजर आगे उठाकर कि एक अश्वत्थ वृक्ष के नीचे एक नीलमणि सुंदर स्वरूप वाले कोई बैठे हैं। दिखा वो कौन है, लक्ष्मी जी पास में बैठे। ओम श्री गुरुवे नमः। जलंधर नगर निवासियों का सौभाग्य है कि संन्यास आश्रम में महामंडलेश्वर स्वामी दिव्यानंद जी महाराज के तत्वावधान में श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन हो रहा है। कथा वाचक के रूप में हमारा सौभाग्य है कि हरिद्वार से महामंडलेश्वर स्वामी विवेकानंद जी बड़े ही प्रेम पूर्वक और विश्लेषणात्मक रूप में भागवत कथा का व्याख्यान कर रहे हैं और धर्म की बारीकियों को साथ ही साथ बहुत ही मधुर आवाज में समझा रहे हैं। आप सभी से मेरी तरफ से मेरे और अन्य ट्रस्ट जनों की ओर से पंडित जी स्वामी पंडित जी श्री लक्ष्मी दत्त की तरफ से प्रार्थना है इस यज्ञ में ज्ञान यज्ञ में आकर लाभान्वित हों और अपने जीवन को धन्य करें। अज की इस सभा दे विच इस आश्रम के संस्थापक ब्रह्मलीन श्री मोहन गिरी जी महाराज एवं श्री जगदीशरानंद जी महाराज वो इतों के संस्थापक ने, इस करके अज साढ़े दिव्यानंद गिरी जी महाराज जी की अध्यक्षता दे विच
इस आश्रम के श्रीमद भागवत महापुराण की कथा हो रही है अते साढ़े ब्रह्मलीन श्री ज्ञानानंद जी महाराज की पुण्यतिथि जो 4 तारीख की है उनके कार्यक्रम के लिए ये सारी उनकी मूर्ति स्थापना है, इसलिए ये भागवत कथा भी कराई जा रही है। सारे लोगों को, जलंधर के निवासियों को प्रार्थना है कि यहाँ आकर इस शोभा को और अपने पुण्य कर्मों को प्रफुल्लित करें। बड़ी धूमधाम से भागवत कथा का आयोजन हो रहा है जिसमें महामंडलेश्वर स्वामी विवेकानंद जी महाराज अपने मुखारविंद से सभी भक्तों को सुना रहे हैं। बड़े ही सरल शब्दों में एक एक शब्द समझा करके कथा सुना रहे हैं और सभी लोगों के सहयोग से यह कथा का बड़ा भव्य आयोजन किया जा रहा है। और इसी बीच में हमारे परम पूज्य ब्रह्मलीन स्वामी ज्ञानानंद जी महाराज जी की पुण्य स्मृति में यह आयोजन किया जा रहा है और उनकी प्राण प्रतिष्ठा का भी आयोजन किया जा रहा है, जो कि हर रोज़ उनकी प्राण प्रतिष्ठा का अनेकानेक चीज़ों से आयोजन किया जा रहा है। और अब अंत में हलचल की गतिविधियों पर एक नज़र फिर से। जालंधर अमृतसर राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित विधिपुर के नजदीक तेज रफ्तार ओडी कार ने ई रिक्शा को मारी टक्कर, 3 की मौत, 2 गंभीर घायल। जंडियारा गुरु पुलिस ने ट्रैक्टर चोरी करने वाले गिरोह के 2 सदस्यों को किया काबू, 2 ट्रैक्टर किए बरामद। जालंधर की थाना बस्ती बाबा खेल पुलिस ने 2 लुटेरों को किया काबू, 7 मोबाइल फोन और 1 एक्टिवा की बरामद। इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहिए हलचल।